नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। ये वाली न्यूज़ कि भाई इजराइल जीता या हमास जीता, इसके बारे में 2 से 3 मिनट में चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। सीज़ फायर हो गया था इजराइल और पैलेस्टीनियन मिलिटेंट ग्रुप के बीच में। गाज़ा पट्टी में सीज़ फायर होना ही था, एक लिमिट से ज़्यादा लड़ाई नहीं होनी थी। ना पैलेस्टीन वाले कर पाएंगे और ना ही इसराइल वाले कर पाएंगे। 11 दिन की यहाँ पे लड़ाइयाँ हुई हैं, 250 लोगों की जान गई है। ज़्यादातर जो आम आदमी है गाज़ा पट्टी की, उनकी जान गई है। 12 लोगों की जान इसराइल की तरफ से हुई है, चूंकि हज़ारों की तादाद में पैलेस्टीन से रॉकेट आए थे, तो कुछ तो गिरेंगे गिरेंगे, सबको आयरन डोम नहीं रोक पाएगा। अब यहाँ पे आपको पता ही है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा था जो बाइडेन की तरफ से। ऐसा फ्रांस ने भी बोला था कि भाई यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में एक रेजोल्यूशन पास करवाएंगे गाजा के इस पर्टिकुलर क्राइसिस को हैंडल करने के लिए। और अभी बेंजामिन नेतन्याहू की तरफ से एक डिस्कशन आया है, मतलब एक अप्रूवल आया कि हाँ भाई चलो सीज फायर कर ही लेते हैं। सीज फायर करने के बाद भी यहाँ पे एक इवेंट हुआ है। इजरायली पुलिस स्पोक्स पर्सन मिक्की रोजनफोल्ड ने बोला कि जब सीज फायर अनाउंस हुआ उससे कुछ घंटे बाद पैलेस्टीनियंस ने ऑफिसर्स के ऊपर पत्थर फेंकने शुरू कर दिए। कहाँ पे? ईस्ट जेरूसलम में। सोचिए, सीज फायर हुआ है गाजा पट्टी के साथ, आपका जो कि वेस्टर्न इसराइल में पड़ता है, और ईस्टर्न इसराइल में आप कह सकते हो कि जहां पे ईस्ट जेरूसलम है वहां पे ये पत्थरबाजी शुरू हो गई। और पत्थरबाजी के बाद यहाँ पे इजरायली फोर्सेस अलास्का माउस में घुस गई और वहां पे फिर से वायलेंस हुआ है। अगर एक सेकंड के लिए आप इसकी बाउंड्री देखो तो कुछ इसराइल का नक्शा इस प्रकार से नजर आता है। नीचे की तरफ है इजिप्ट, ईस्ट की तरफ जॉर्डन, नॉर्थ ईस्ट की तरफ है आपका सीरिया। ये गोलन हाइट्स पे भी कहीं ना कहीं इसराइल ने कब्जा कर रखा है, और वेस्ट की तरफ तो मेडिटेरेनियन सी है। यहाँ पे आपको ये पूरा का पूरा वेस्टर्न बैंक नजर आ रहा है। यहाँ पे जेरूसलम है जिसके बारे में मैं बात करूंगा, और ये इधर पे है गाजा पट्टी। आपको पता है 1948 में जब वॉर हुआ था, जब इसराइल कहीं ना कहीं स्टेट ऑफ इसराइल बना था, उस समय पे ये जो गाजा पट्टी था इस पे कब्जा हो गया था इजिप्ट का, और जो वेस्ट बैंक था इस पे कब्जा हो गया था जॉर्डन का। 1967 का जब 6 डे वॉर हुआ, उस समय पे गाजा पट्टी और वेस्ट बैंक दोनों के ऊपर इसराइल ने कब्जा कर लिया। यहां पे आप समझिए कि गाजा पट्टी से इसराइल 2005 में डिसंगेज कर गया, और 2005 में जब गाजा पट्टी से इसराइल डिसंगेज कर गया तो 2007 में एंट्री मारी गाजा पट्टी में एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन ने जिसका नाम है हमास। ये एक प्रॉपर पॉलिटिकल पार्टी है गाजा के अंदर। बहुत सारी दुनिया में जो कंट्रीज है उसने इसको मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन बोल रखा है। तो अब हमास एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है या फिर एक लीगल पॉलिटिकल एंटिटी है, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि इनके एग्जिस्टेंस को आप किस प्रकार से देखते हैं। बहरहाल वो एक अलग बात है। मैं आपको एक चीज बता दूं कि ये जो पैलेस्टीनियन कॉज है ना, ये भी कहीं ना कहीं अंदर से बटा हुआ है। वेस्ट बैंक का जो इलाका है वहां पे जो अथॉरिटी है उसका जो नाम है, उसका नाम है फतह। फतह जो पार्टी है उसके लीडर है महमूद अब्बास। और गाजा पट्टी में जो अथॉरिटी है वो है हमास। और हमास और फतह इन दोनों की बनती नहीं है। तो जब यहाँ पे गाजा पट्टी में सीज फायर हो गया और उसके बाद जब जो बाइडेन की तरफ से स्टेटमेंट आया कि भाई गाजा पट्टी के लोगों के साथ हम, आप कह सकते हो कि सहानुभूति रखते हैं, हमको मदद करेंगे, तो ये मदद इस बेसिस पे की गई कि हम डील करेंगे महमूद अब्बास के साथ, मतलब हम हमास के साथ डील नहीं करेंगे। मतलब यूएस अभी भी हमास को मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन ही मांग रहा है, और हमास के साथ यूएस किसी भी प्रकार की डीलिंग नहीं करना चाहता। वो डीलिंग महमूद अब्बास के साथ करना चाहते हैं, मतलब वो महमूद अब्बास को गाजा स्ट्रिप के पैलेस्टीनियंस का भी रिप्रेजेंटेटिव मानते हैं, जबकि आपको पता होना चाहिए कि गाजा स्ट्रिप में हमास डोमिनेंट है, हमास की चलती है। अब आप सोचोगे कि जब इसराइल के हाथ में इतने लंबे समय तक 1967 के बाद 1967 के बाद गाजा पट्टी का कंट्रोल था, सिनाई पेनिनसुला का कंट्रोल एक समय पे इसराइल के पास आ गया, तो इसराइल ने इस कंट्रोल को छोड़ क्यों दिया? छोड़ इसलिए दिया दोस्तों, क्योंकि आप समझिए एक बहुत बड़ी पैलेस्टीनियन पॉपुलेशन यहाँ पे रहती थी। और ये जो रिलीजन का मुद्दा है, ज्यू वर्सेस मुस्लिम, ये बहुत ट्रिकी मुद्दा है। इस मुद्दे को आसानी से सॉल्व नहीं किया जा सकता। तो कहीं ना कहीं तो पैलेस्टीनियंस को करना ही था रिलोकेट। तो इसीलिए छोटी सी पट्टी गाजा की यहाँ पे इसराइल ने इकट्ठी की, और यहाँ पे पैलेस्टीनियंस हैं, और इस पट्टी को कहीं ना कहीं इन्होंने आज़ाद कर दिया। इसराइल को लगा 1967 के बाद 1980s 2005 कहीं ना कहीं इसराइल डेवलप कर रहा था। इसराइल को ये पता था कि भाई कहीं ना किसी प्रकार से हमारी ज्यू पॉपुलेशन में ये जो पैलेस्टीनियन मुस्लिम्स हैं इनकी इंटरमिंगलिंग हम नहीं करवा सकते। तो इस इंटरमिंगलिंग को ना करवाने के लिए कुछ ऐसे स्ट्रॉन्ग होल्ड इलाके चाहिए थे यहाँ पे केवल ज्यू पॉपुलेशन हो। इसलिए गाजा पट्टी को थोड़ा सा अलग करके रखा इसराइल ने, और 2005 में गाजा पट्टी से कहीं ना कहीं इसराइल साइड भी हो गया। इसराइल को लगा कि कभी भी इसके ऊपर अटैक करके हम इसके ऊपर कब्जा कर सकते हैं, कितनी बड़ी पट्टी। लेकिन मैं आपको बता दूं, गाजा में बहुत पॉपुलेशन है, लाखों मिलियंस में पॉपुलेशन है गाजा के अंदर। तो ऑब्वियस सी बात है, अभी जो कुछ दिन पहले जब ये जंग शुरू हुई थी 11 दिन पहले, तो बेंजामिन नेतन्याहू ने बोला था कि हम गाजा को कॉन्कर कर लेंगे, गाजा पे कब्जा लेंगे, उसका एक बहुत बड़ा लैंड। गाजा का लैंड कब्जाना आसान नहीं है, क्योंकि लैंड कब्जाने के लिए सिर्फ हमास को नहीं हराना है, वहां की मिलियन पॉपुलेशन को हराना है। और मिलियन पॉपुलेशन के ऊपर कंट्रोल कर पाना आसान नहीं है। वो कभी भी रिवॉल्ट कर देंगे तो कितने सैनिक है इसराइल के भाई?
अब मिलियंस ऑफ पॉपुलेशन ऑफ गाजा के सामने कुछ हैंडफुल सैनिक कितने लंबे समय तक खड़े रहोगे। तो ये बात तो बेंजामिन नेतन्याहू और इजराइल को भी पहले से पता थी कि पूरा इलाका नहीं कब्जा पाओगे, और हमास को भी पता था कि एक समय पे हमें लड़ाई रोकनी पड़ेगी। ये अलग बात है कि हमास का पूरा मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे इजराइल ने तोड़ के रख दिया है। अब हमास बहुत सालों तक उसको फिर से रिक्यूपरेट करने में लग जाएगा, फिर से अपने मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर को खड़े करने में लग जाएगा। इस सीज फायर के बाद जो लड़ाई हुई, इस इवेंट को बहुत ज्यादा दुखद घटना की तरह से देखा जा रहा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि रिलीजियस जो दंगे होते हैं ना, रिलीजन के नाम पे जो लड़ाइयाँ होती है ना, इसमें ये चीजें बहुत कॉमन होती हैं। ये कोई बहुत आश्चर्य की बात नहीं है। ये आपको वॉल्ड सिटी दिख रही है ईस्टर्न जेरूसलम की, आपको चारों तरफ से ये वॉल से घिरी हुई नजर आ रही है। आप इधर से देखिए, इधर से ये जो पूरी की पूरी वॉल है, फिर इधर भी आपको एक वॉल नजर आएगी, फिर इस तरफ से भी आपको एक वॉल नजर आएगी। तो एक तरीके की वॉल्ड सिटी है। इसके अंदर आपको यहाँ पे आयरन डोम नजर आ रहा है। इसके बारे में मैंने आपको एनसीईआरटी में भी पढ़ा रखा है। प्रॉफिट साहब की जो नाइट जर्नी थी टू द हेवन, वो यहाँ से शुरू हुई थी। और यहाँ पे आपको अल अस्का मॉस्क नजर आ रहा है, जो कि पूरे मुस्लिम वर्ल्ड में तीसरे नंबर की सबसे होली साइट है। तो यहाँ पे प्रोटेस्ट हुए और कहीं ना कहीं दंगे शुरू होगा। अभी इन दंगों को बहुत ज्यादा अलग तरीके से देखने की जरूरत नहीं कि क्यों हो रहा है। जो सेंसेशनल इसकी खबर दी जा रही है दुनिया भर के मीडिया में, इतना सेंसेशनल चीजों को करने की जरूरत नहीं। चूंकि मैं आपको बता दूं, इसराइल और हमास का मुद्दा और इसराइल और पैलेस्टीन का मुद्दा ये सॉल्व नहीं हुआ है, और लगता नहीं है कि अगले 100 सालों तक भी ये सॉल्व होने वाला है। चूंकि इसराइल के ज्यूज भी रहने वाले हैं और ये पैलेस्टीनियन मुस्लिम्स भी रहने वाले हैं, खत्म कोई नहीं होने वाला है यहाँ पे। तो होता ये होगा ये कि कुछ सालों के बेसिस पे ये दंगे भड़केंगे, कुछ दिन तक लड़ाई होगी, फिर शांत होगी, फिर दंगे भड़केंगे, फिर लड़ाई होगी, फिर शांत होगी। अभी जो हमास नाम का ग्रुप है फिर से अपने पैरों पे खड़ा होगा, फिर से स्ट्रांग होगा, फिर 3-4 साल बाद लड़ाई होगी, फिर इसराइल घुसेगा, फिर थोड़ी लड़ाई होगी। तो ये चीजें चलती रहेंगी। ठीक है, तो ये तो होना ही था। अभी डिमॉन्स्ट्रेशंस तो होंगे ही होंगे। ठीक है, अभी आप बोलोगे कि हमास के लोग सेलिब्रेट क्यों कर रहे हैं। हमास के लोग सेलिब्रेट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पहले तो गाजा पट्टी में सबको लग रहा था कि इजराइल अंदर घुस के कब्जा कर लेगा। अंदर घुस के कब्जा करना बहुत मुश्किल है, जैसा कि मैंने बताया ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो इजराइल अंदर घुस के कब्जा नहीं कर पाया, और पहले इजराइल ने अनाउंस किया कि हम अंदर घुस के कब्जा करेंगे। तो भाई हमास और गाजा के लोग तो खुश होंगे ही कि देखो बड़ा बोल रहे थे अंदर घुस के कब्जा करेंगे, कर पाए कब्जा। इजराइल के ऊपर प्रेशर कहाँ कहाँ से आया, तो फ्रांस के ऊपर से आ रहा था, यूएस के ऊपर से आ रहा था, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में रेजोल्यूशन पास हो सकता था, इजिप्ट के ऊपर से प्रेशर आ रहा था। ये इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट है अब्दुल फतह अल सीसी, ये भैया पीछे पड़े थे किसके, यूएस प्रेसिडेंट के, आपके बेंजामिन नेतन्याहू के, कि भाई बंद करो ये बवाल। क्यों बंद करो, क्योंकि अगर आप इस बाउंड्री को देखोगे तो गाजा स्ट्रिप का एक छोटा सा हिस्सा यहाँ पे इजिप्ट की सिनाई पेनिनसुला के साथ भी लगता है। और जब ये लड़ाई हो रही थी तो जो निहत्थे लोग थे, जो लड़ने वड़ना नहीं चाहते, और ज्यादातर लोग लड़ना नहीं चाहते, वो गाजा पट्टी से निकल के इजिप्ट में जाने लगे। तो रिफ्यूजीज किसी को पसंद नहीं आते, चाहे वो सेम धर्म के ही क्यों ना हो। तो ये प्रॉब्लम थी यहाँ पे। जिन इश्यूज के बेसिस पे मुद्दा शुरू हुआ था, लड़ाई शुरू हुई थी, अलास्का मॉस्क का और शेख जर्रा का इलाका वाला, वो मुद्दे भी अनरिजॉल्व रह गए। इसराइल शेख जर्रा में पैलेस्टीनियंस को फोर्सिबली डिस्प्लेस करने ही करने वाला है, और अलास्का मॉस्क पे तो सीज फायर के बाद भी घुसी गई इसराइल की पुलिस। तो इसराइल अपने एंड पे जो करना है वो करेगा ही करेगा। एक इस बेसिस पे ये चीज पक्का हो गई कि हो सकता है वेस्ट बैंक पूरा का पूरा इसराइल एनेक्स कर दे। ये चीज पूरी पॉसिबिलिटी है कि वेस्ट बैंक पूरा का पूरा इसराइल एनेक्स कर दे। तो यहाँ पे जो वेस्ट बैंक में जो ज्यूज रह रहे हैं, सॉरी जो पैलेस्टीनियन मुस्लिम्स रह रहे हैं, उनका क्या होगा, ये थोड़ा देखने वाली बात है आगे। हालांकि कुछ ना कुछ ऐसे पॉकेट्स रहेंगे ही रहेंगे जहाँ पे पैलेस्टीनियन मुस्लिम्स मेजॉरिटी में होंगे, बट ऑब्वियस ही बात है इसराइल उनको चारों तरफ से घेरने की कोशिश करेगा। तो आगे आने वाले समय में इस प्रकार की लड़ाइयाँ फिर होंगी। ये एक बार का इशू नहीं है, ये इशू होता ही रहेगा, ये चलता ही रहेगा। आप देखिए 1948 से ये सारा बवाल शुरू हुआ है, आज 2021 चल रहा है, 73 साल बीत चुके हैं। इस बात की क्या गारंटी कि अगले 73 सालों में 100 सालों में इशू सॉल्व हो जाएगा, नहीं होगा, और ये लड़ाई चलती ही वाली है।